हजरत सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 22 रजब कूंडे वाला फातिहा होता है ना, हम कूंडा करते हैं, वो कूड़ा करते हैं। ऐसे इमाम, तवज्जो से, ऐसे इमाम कि अब्बा भी इमाम, दादा भी इमाम, परदादा भी इमाम। ऐसे इमाम कि बेटा भी इमाम, पोता भी इमाम, परपोता भी इमाम। इमाम जाफर, आपका नाम सादिक नहीं था, आपका नाम मोहम्मद जाफर था। सादिक इसलिए कहते थे, सादिक का मतलब सत्यवादी, सच्चा इंसान। सादिक का मतलब सच्चा। इतने सच्चे थे कि अपने तो अपने दुश्मन भी कहते थे ये सच्चा बंदा।